ने पकड़ लिया एक 4,000 रुपए वाला कबूतर। सन्नी भाई दिखाओ यार। अरे यार भाई यार वो जो जिसकी है भाई वो पता कर लेगा भाई। हैं? हाँ भाई अरे भाई नहीं करेगा, हमारे गाइस को तो दिखाओ यार। 4,000 रुपए वाला कबूतर तुमने कैसा पकड़ा है? जिसकी मैंने पकड़ी है भाई वो आ जाएगा दोबारा। 40,000 भाई कम नहीं होते। ओ भाई यार खतरनाक कबूतर पकड़ा। तो अब तुम कैसे दिखाओगे ये बताओ? भाई दिखाएंगे यार इनकी प्यार के चक्कर में तुम्हें दिखाना पड़ेगा। पर एक लाइक और सब्सक्राइब कर दो भाई बस। तो भाई लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना है। तो भाई दिखाने जा रहे हैं सन्नी भाई, अब दिखा दो जल्दी से। भाई वैसे तो पता तो नहीं लगेगी ना? नहीं लगेगी। तो भाई सन्नी भाई इसको तो कलर भी लगा है भाई। ये कलर देखो भाई, गुलाबी कलर लगा है। अरे उड़ भी भाई पकड़ भी नहीं पा रहा था यार, बड़ी मुश्किल से बिना दाने के पकड़ाए है। और क्या बिना दाने के आई। तो भाई 4,000 रुपए वाला कबूतर है। तो भाई लाइक करना वीडियो को।